क्या करेगा तू? तू क्या करेगा रे? तू क्या करेगा? इधर धोती सुखाएगा और चड्डी भी। बोल। तू मेरे को जानता नहीं रे। मैं क्या करेगा बाबा जान के तेरे को कि तू कौन है? दोनों के लफड़े पे मेरे को क्यों फंसा के रखा है? उठा ले रे बाबा, उठा ले। मेरे को नहीं रे, इन दोनों को उठा। थैंक यू। अरे नको रे, थैंक यू बैंक नको रे। वो दुकान पे जा और खंबा लेके आ। खंबा? खंबा दारू पीने से खांसी चली जाएगी क्या? अरे दारू में मेरा बाप का गराज चला गया, पूरा प्रॉपर्टी चला गया, खुद मेरा बाप चला गया, तेरा खांसी क्या नहीं जाए? दारू नहीं रे बाबा, दवाई है। मेरी खोपड़ी में कितना टेंशन है तेरे को मालूम क्या? दवाई बाबू भैया राजू का स्टाइल। ये बाबूराव का स्टाइल है। अयो, बोला था ना बाजू में नहीं सोने का। चाइल्डहुड प्रॉब्लम। सपना देखती तो कोम्बन आते ही मेरे अप्पा के सामने जब भी मैं तुम्हारी तरफ देखूं, तुम अपना मुंडी हिलाना। क्या हिलाना? मुंडी। जिगर पे मत जा, ट्रिगर दबा दूंगी। इजी लगता है क्या मोहिनी का डांस? इजी नहीं है। दुनिया में 2 ही लोग कर सकता है मालूम? एक जेलो और एक शकीरा। कई पोरकी एक नंबर का कुत्ती कमीनी मतलब भी अपॉर्चुनिटी से तू क्या कहती मुझे तू? चोट के भाग जाती है। समझने की कोशिश करो। क्या समझ? वो क्या वो? अरे को क्या को? हे मीनम्मा, मेरी डिक्शनरी में इम्पॉसिबल का शब्द ही नहीं। अच्छा, कहाँ से खरीदी ऐसी बकवास डिक्शनरी? किसने बोली तुझे मेरे को हिंदी आती नहीं? इनको डाउट ना हो इसीलिए अब सॉन्ग में बात करना तू। मीनम्मा नींद पड़ गई। तो फिर जा रे जा रे तू शौचालय में जा रे। जिन लोगों को तूने हैंड दी वो मेरा